close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left, all we'll ever trust. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है यूसी टेक्निक गेमिंग के नाम से। इंशाल्लाह अभी आए हैं तो ब्रांड इंशाल्लाह 12 जनरेशन जो बिल्ड है उसके साथ आता है i9। इसमें आपका जो प्रोसेसर है i9 12900K का प्रोसेसर है, ठीक है। और ये बिल्ड हम तैयार करने जा रहे हैं। तो इसमें इसके अलावा जो 360 का AIO कूलर लगेगा, रेडिएटर, ठीक है, जो फ्रंट में लगेगा। इसके बाद जो मदरबोर्ड है Z690M फैंटम गेमिंग 4, ये मदरबोर्ड आपका लगेगा। ये गेमिंग मदरबोर्ड होता है। इसमें 3 GPU की स्लॉट्स होती हैं। इसके अलावा आपकी 4 SATA पोर्ट्स होती हैं, ठीक है। और ये 6 GB पर सेकंड पे क्लॉक होता है, उसकी बस स्पीड होती है, ठीक है। उसके अलावा जो AIO कूलर है उसके ऊपर ये 3 फैंस लगेंगे। उसके अलावा फिर है 1 TB NVMe SSD, इसमें सैमसंग की है 980 बोलते हैं। और इसकी 500 MB पर सेकंड स्पीड होती है, ठीक है। कूलर की जो 4 टेरा इसकी होती है, ये 4 टेरा इसकी डाटा स्टोरेज है। इसमें 700 वाट ड्रोन भी होती है, ये आपको सप्लाई हम इसमें ऐड करेंगे। और इसकी वजह ये है कि 3060 Ti ग्राफिक कार्ड है जो इसमें ऐड किया जाता है, जो एक्स्ट्रा गेमिंग जो ड्यूल फैन के साथ होता है। और सिंस ये करेंगे 8GB DDR6 होता है, ठीक है। और ये यूज़ करेंगे फॉर एडिटिंग, और गेमिंग में यूज़ कर सकते हैं। एडिटिंग एक्सट्रीम एडिटिंग आप प्रीमियर में जाएंगे, प्रीमियर में 4K एडिटिंग के लिए सपोर्टिव है। ये आपका जो मदरबोर्ड है, आपका जो GPU है, ये इजीली हैंडल कर लेगा। आपकी जो परफॉर्मेंस है, आपकी जो रेंडरिंग है, ये सारी हैंडल कर लेगा। और इवन अगर इन्होंने गेम्स खेलनी है लाइक RDR3 वो भी 4K पे करेगी। और फिर उसके बाद जो आपकी न्यू गेम्स आई साइबरपंक है उसमें आई है, और उसमें GTA 6 जो आई है, ये जो कुछ छोटी सी गेम्स के टाइटल है ये इसमें कवर हो जाएंगे। और 4K पे ये चलेंगी एफिशिएंटली 60-70 MB इंशाल्लाह। तो ये जो वीडियो आप बिल्ड करके आपको बताते हैं कि आपकी डिटेल्स क्या है और केसिंग कौन सी है। केसिंग हम ASUS TUF गेमिंग यूज़ कर रहे हैं, मैक्स साइज़ होता है वो केसिंग है। ये बिल्ड होने जा रहा है, ठीक है। हम आपको बिल्ड करके ये जनरेशन सारी करते हैं। जी दोस्तों, जो PC है वो बिल्ड होकर ये आपके सामने है। और इसके बारे में जो डिटेल है ये भाई आपको बता रहे हैं कि उन्होंने काम पे लगाया है रेडिएटर उन्होंने सामने लगाया, ऊपर एग्जॉस्टिंग के लिए लगाया है। और ये आउटफ्लो करेगा, कैमरामैन आगे आए आप जरा दिखाएं रेडिएटर किधर लगाया हुआ है। सारी जो हीट है उसको आउटफ्लो कर देगा यहाँ से, और सामने से भी ये जो फैन है ये भी आउटफ्लो करेंगे, आपकी जो एग्जॉस्टिंग करेंगे बेहतरीन तरीके से। और फिर इसमें जो ग्राफिक कार्ड है RTX 3060 वो भी लग दिया गया है, और वो उसका डिस्प्ले ये आप देख रहे हैं। और ये है स्क्रीन 24 इंच IPS स्क्रीन है, HP, ठीक है। और ये है और ये Oh my God! Wow! Oh my God! ये दोस्तों ये बिल तैयार हुआ है अंडर 500K तैयार हुआ है। इंक्लूडिंग 24 इंच LED है। और इसमें प्रोसेसर आपको बताया था i9 12900K है। और इसमें मदरबोर्ड है Z690M गेमिंग। आगे लेके ये इधर आएंगे डिटेल है इसकी।
i9 12900 की है और 3.1 गीगाहर्ट्ज़ की क्लॉक है, 32 GB रैम है, 16 GB की एक CPU है, 3200 mAh की DDR4। इसका टाइम लगेगा थोड़ा, और इसमें आपकी कल भी कर लेते हो तो बेहतर है। 1 TB NVMe कोई इशू तो नहीं है? जो है सैमसंग की 980 EVO है, 1 TB NVMe यूज़ की है, जो कि है 980 1 TB NVMe सैमसंग की, जो एक्सट्रीमली फास्ट होती है, 3500 Mbps की स्पीड होती है। और 4 टेरा की WD की ब्रांड न्यू हार्ड ड्राइव हमने यूज़ की है इसमें, और वो जो स्टोरेज के लिए होगी, जिसमें NVIDIA प्रोजेक्ट्स ये स्टोर करेंगे इंशाल्लाह। तो ये था हमारा बिल्ड, और ये केसिंग जो है ASUS टफ गेमिंग की केसिंग है, और इसका बॉक्स ये है, ये हमने ओपन की है, और ये साइड टेम्पर्ड ग्लास है, इसमें आपकी 2.0 3.0 ये सारी पोर्ट्स आती हैं, और साइड टेम्पर्ड ग्लास होता है। तो ये थी हमारी वीडियो 12 जनरेशन सिस्टम के ऊपर हमारी ने बिल्ड किया है। ये आपको इसी तरह के बड़े बड़े बिल्ड दिखाएंगे इंशाल्लाह। तो कोई भी क्वेश्चन और क्वेरी है तो आप डिस्क्रिप्शन में हमें बताएं, हम उसका जवाब देंगे। ये हम आपको रियल टाइम बिल्ड है, और हम बिल्ड देने जा रहे हैं। थैंक यू सो मच। पाकिस्तान जिंदाबाद। जी दोस्तों, ये है असद भाई, उन्होंने हमें अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की है कि 12 जनरेशन जो परचेज कर रहे हैं, तो ये बताएंगे हमारे गेमिंग के बारे में और हमारे ये के बारे में। जी, मैं मौजूद हूँ जोनटेक पे, और ये हमारे मेरी भाई मौजूद हैं, और हमने इधर से ये बनवाया है सिस्टम, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा सिस्टम है। बड़ी खुशी हो रही है सारा कुछ देख के। उसकी वजह ये है कि इधर से बनवाने की वजह ये है, बहुत सारी मार्केट को छोड़कर, क्योंकि एक तो इन पर एतमाद है, हमेशा से हम यहाँ से परचेजिंग करते हैं, और अच्छे लोग हैं सारे, माशाल्लाह कोऑपरेटिव हैं सब भाई, और इनके साथ जो स्टाफ है, टीम है, खासतौर पर रिजवान भी जो इस वक्त कैमरा पकड़े हुए हैं, वो भी बहुत अच्छे आदमी हैं। तो यहाँ इनके साथ एक दोस्ताना है, मोहब्बत है, इसलिए हम आते हैं, और बड़ी मतलब कोई टेंशन नहीं होती, और अच्छी चीज़ जो चाहिए होती है वो बन जाती है। तो ये किस मकसद के लिए आप बता रहे हैं? ये हमने एडिटिंग और 3D एनिमेशन के लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे। सॉफ्टवेयर हमारे प्रोजेक्ट्स हैं, हम जो सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हैं उसमें प्रीमियर प्रो है, लेकिन उससे भी आगे अब हम DaVinci Resolve पे काम कर रहे हैं। तो DaVinci Resolve जो है 4K क्वालिटी, और फिर उसमें जो कलरिंग होती है वो बहुत हाई लेवल ऑफ ग्राफिक्स प्रोसेसर लिए चाहिए होता है, इसलिए हमने 8GB का कार्ड लगवाया है, और दूसरी प्रोसेसिंग भी चाहिए होती है, इसलिए NVMe, और हमने लेटेस्ट जो है इंटेल का जो है प्रोसेसर लगवाया है। बहुत शुक्रिया, आप भी कुछ दुआ में याद रखिएगा, आप भी दुआ में याद रखिएगा, इनको भी याद रखें। तो थैंक यू सो मच। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, इसी तरह की बड़ी वीडियोज़ आपके लिए लाएंगे। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।